अरे मोटे तूने कैसा बेकार सा रॉकेट दिया, ये तो उड़ा ही नहीं। अबे ये तू क्या बात कर रहा है, मेरा रॉकेट हमेशा उड़ता है, कभी खराब नहीं होता। साले तुझे बारूद लगाना ही नहीं आता, देख ऐसे बारूद लगाया जाता है। अभी देखना मैं इसको तेरे सामने उड़ा के दिखाऊंगा, और अगर ये नहीं उड़ा तो मैं अपनी पटाखे की दुकान बंद कर लूंगा। अभी देखना ये कैसे उड़ जाता है। ये देख उड़ गया ना। आप सबको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, कर दो जल्दी से।